ये आदमी मरने वाला था। वो अपने बेटे से कहता है, बेटा मैं मरने वाला हूँ। तो उसका बेशरम बेटा कहता है, तो मर जाना फिर जीते जी। तो तूने मेरे लिए कुछ किया नहीं। तो उसका बाप कहता है, बेटा मैंने तेरे लिए सारी जिंदगी मेहनत करके ये घर बनाया है। तो लड़का कहता है, ये पुराना खंडोरो जैसा घर का मैं क्या करूंगा। तो उसका बाप कहता है, बेटा मेरी बात ध्यान से सुन, मैंने मेरा सारा खजाना इस घर के नीचे छुपाए है। ये बात सुन के लड़के को तो दिन में तारे दिखने लगते हैं। इधर उसका बाप चल बसा, उसका उसे कोई गम नहीं। वो जल्दी से भागते हुए जाता है और घर गिराने के लिए मिस्त्री को बुलाने के लाता है और अपना सारा घर गिरा देता। और आखिरकार उसे वो खजाने का बॉक्स मिल ही जाता है। लेकिन उस बॉक्स में से जो निकला उसे देख आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। लेकिन उसे देखने से पहले है प्रभु, जो कोई इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसे हमेशा खुश रखना। उस बॉक्स में तो कागज था दोस्तों, जिस पर लिखा हुआ था लालची इंसान लड़के का तो पोपट हो जाता है।